हाय मॉमीज, यूवी मॉम किड्स केयर में आपका स्वागत है। आज का टॉपिक है अब मौसम जो चेंज हो रहा है तो हमें अपने बच्चों का ख्याल कैसे रखना चाहिए जब मौसम चेंज होता है और किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, उसी से रिलेटेड ये वीडियो मैंने बनाया है। तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन पर क्लिक जरूर कीजिएगा। तो अब वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो जब मौसम चेंज होता है तो बच्चों की ही नहीं, बड़ों को भी अपनी केयर करने की बहुत ज़रूरत होती है। तो बच्चों की तो समझ जाइए कितनी केयर करनी पड़ती है और किन किन चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है। ये प्रायोरिटी पर आपको देख लेना चाहिए कि हम क्या ऐसी चीज़ करें कि बच्चा बीमार भी ना पड़े और आसानी से वो नेक्स्ट वेदर को अडॉप्ट कर ले। तो उसी से रिलेटेड ये वीडियो है। तो पहले पॉइंट मैं ये बताऊंगी कि जब भी वेदर चेंज हो तो फर्स्ट प्रायोरिटी पर एक चीज़ का ध्यान जरूर रखिए कि जब वेदर चेंज होता है तो कभी कदार क्या होता है, सुबह के टाइम, जैसे अभी इस टाइम चल रहा है मार्च, तो मार्च में क्या है कि सुबह के टाइम पे हल्की ठंड होती है और जैसे जैसे दिन थोड़ा बीतता है तो दोपहर हो जाती है तो गर्मी आ जाती है, फिर शाम के टाइम पे ठंडा हो जाता है मौसम। तो वेदर जो चेंज होता है उस टाइम पर बच्चों का बड़ा ध्यान रखिए कि एकदम से गर्म से सर्द और सर्द से जो गर्म होता है उसी वजह से बच्चे बीमार पड़ते हैं। तो आपको ऐसा क्या करना चाहिए कि ऐसा ना हो। तो फर्स्ट प्रायोरिटी पर उनके कपड़ों का ध्यान जरूर रखना चाहिए कि जैसे मान लीजिए अब मार्च आ गया तो गर्मी भी लगती है, ठंडी भी लगती है, तो आप उसको लेयर वाइज कपड़े पहना सकती हैं। जरूरी नहीं है वुलन पहनाइए, कभी ऐसे पहना सकती हैं, पहले उसको बनियान पहना सकती हैं, उसके बाद एक टी शर्ट पहना सकती हैं, या हल्का सा जो जैसे हम लोग का स्वेट शर्ट आती है हल्का सा, जिसमें बहुत वुलन नहीं होता है, नहीं हो, या हल्का हाफ स्वेटर, या पहले टी शर्ट पहना के उसके ऊपर हाफ स्वेटर पहनाकर और नीचे फुल पैजामी आप पहनाकर उसे रख सकती हैं और कॉटन की कैप यूज़ कर सकती हैं। तो इससे क्या है कि मॉर्निंग के टाइम पे आपने इतना कर लिया तो बच्चे को बहुत ज़्यादा ठंड भी नहीं लगती है, क्योंकि उस टाइम बहुत ज़्यादा ठंड नहीं होती कि बच्चे को बहुत ठंड लगे। तो वो जो ठंड गर्म का जो सुबह का टेम्परेचर होता है वो बच्चा धीरे से अडॉप्ट कर लेता है, क्योंकि बच्चे को कोई भी चीज़ अडॉप्ट करने में टाइम लगता है। तो इस वजह से तो इस चीज़ का ध्यान पेरेंट्स को और माँ को खासकर रखना पड़ चाहिए कि सुबह के टाइम पे उसकी क्लॉथिंग कैसी हो, फिर दोपहर थोड़ा हो तो उसके हाफ स्वेटर को आप उतार सकते हैं, फिर ऐसे शाम के टाइम पे फिर उसको ऐसे ड्रेसअप कर सकते हैं। तो इससे क्या है वो ठंड गर्म को धीरे धीरे अडॉप्ट कर लेगा और उसे जो प्रॉब्लम एकदम से फेस करनी पड़ती है, सर्द गर्म या फीवर आ जाता है या बहुत ज़्यादा सर्दी या जकड़न हो जाती है, वो नहीं होगी। तो फर्स्ट प्रायोरिटी पर बच्चे के कपड़ों का ध्यान जरूर दीजिए। दूसरा मैं बताऊंगी कि अगर बच्चा आपका दूध पीता है यानी कि वो ब्रेस्ट फीडिंग पर है, तो जब मौसम चेंज होता है तो खासकर ब्रेस्ट फीडिंग अगर आप करा रही हैं तो कराते रहिए और कोशिश कीजिए 6 मंथ तक अगर बच्चे ने ब्रेस्ट फीडिंग की है तो बेस्ट है, और उसके बाद भी अगर आप करा रही हैं तो कराते रहिए, क्योंकि जो ब्रेस्ट फीडिंग के थ्रू बच्चे की जो इम्यूनिटी पावर होती है वो स्ट्रांग होती है, तो उसे लड़ने की जो प्रतिरोधक क्षमता वो बनी रहती है। उसकी वजह से जो एकदम से सर्दी खांसी हो जाती है उस अगर वो हो भी गई तो वो उसको आसानी से लड़ सकता है। तो ब्रेस्ट मिल्क आप बच्चे को ज़्यादा से ज़्यादा दीजिए मौसम चेंज होने के साथ साथ, ताकि वो प्रतिरोधक क्षमता और इम्यूनिटी पावर और जो उसके अंदर की प्रतिरोधक क्षमता होती है वो बनी रहे और वो अगर इनके सर्दी खांसी हो जाए तो उसे आसानी से लड़ सके। नेक्स्ट पॉइंट बताऊंगी, अगर बच्चे के खान पान का ध्यान जरूर रखिए। अगर बच्चा सॉलिड पर आ चुका है तो उसे किस टाइम कौन सा फूड देना है और कौन से फूड देने से उसकी इम्यूनिटी जो बनी रहेगी या उसके अंदर प्रतिरोधक क्षमता को जो उसके बनाए रखे, ऐसे इम्यूनिटी वाली चीज़ें उसे खिलाइए जिसमें विटामिन मिनरल्स हों। जैसे कि अब मौसमी फल आ रहे हैं, जैसे मार्च के टाइम पे आपने देखा होगा ग्रेप्स आ रहा है और ऑरेंज आ रहे हैं, तो उससे कलरफुल जो फ्रूट्स होते हैं उससे भी इंट्रोड्यूस कराइए। खासकर इस समय संतरा आता है, संतरे में विटामिन सी होता है जो आपके बच्चे के जो इम्यूनिटी पावर को बनाने में बहुत लाभदायक होता है। तो आप उसको संतरा, इस समय जो ऑरेंज है वो खिला सकती हैं, ग्रेप्स दे सकती हैं, और बहुत सारे ऐसे बच्चों से रिलेटेड फ्रूट्स आते हैं आप उसे खिला सकती हैं। तो खान पान का अगर आप ध्यान अच्छे से रखेंगी
तो बच्चे की जो इम्यूनिटी बनी रहती है और वो किसी भी तरीके की बीमारी से अच्छे से लड़ सकता है अगर वो सॉलिड पर आ चुका है। तो फर्स्ट प्रायोरिटी पर खान पान का भी आप ध्यान रखिए। नेक्स्ट है साफ सफाई का ध्यान भी आपको जरूर रखना पड़ेगा। वैसे तो बच्चों के साथ हमेशा साफ सफाई का ध्यान रखना पड़ता है, लेकिन जब मौसम चेंज होते हैं तो उस समय खासकर साफ सफाई का ध्यान रखिए कि बच्चा जिस चीज़ को भी छू रहा है उसके बाद तुरंत हैंड वॉश उसको करा दीजिए, या बाहर से अगर बच्चा आ रहा है तो उसको हैंड वॉश कराइए। अगर हैंड वॉश नहीं है या पानी वहाँ पे नहीं है तो सैनिटाइज़र जरूर यूज़ करिए, क्योंकि अगर बच्चा किसी भी चीज़ को छूता है और खासकर सैनिटाइज़र करने के बाद बच्चे, वैसे कहा जाता है बच्चे को मुंह में हाथ नहीं डालना चाहिए, लेकिन आप पानी से और अच्छे से उसका हैंड वॉश करा के उसे कुछ खाने पीने की चीज़ दीजिए, ताकि वो उस चीज़ को अगर मुंह में डाले तो उससे कोई कीटाणु उसके मुंह में ना जाए और वो अच्छे से उस चीज़ को खा भी ले और कोई बीमारी भी ना हो। तो हर चीज़ जहाँ पे वो टच कर रहा है, जैसे बेड है, बेड का साइड है, उसके खिलौने हैं, टॉयज़ हैं, और भी जो भी वो चीज़ टच करता है उसको अच्छे से साफ सुथरी रखिए और क्लीन रखिए। और फर्श भी रोज़ क्लीन करिए, अच्छे से सफाई का ध्यान रखिए। तो बच्चे को जो बीमार बार बार बच्चे होते हैं वो बीमार भी नहीं होंगे, और मौसम के हिसाब से वो उस चीज़ को, जो बीमारियां आती हैं, ऐसा नहीं है कि आप उसे पूरी तरीके से कम कर सकते हैं, क्योंकि जब मौसम चेंज होता है तो सर्दी खांसी अक्सर बच्चों को हो जाती है, पर पूरी तरीके से कम नहीं कर सकते हैं। लेकिन कुछ हद तक अगर आप उस चीज़ को अडॉप्ट कर लेंगी तो बच्चा जल्दी बीमार नहीं पड़ेगा। नेक्स्ट बात करेंगे, एलर्जी का ध्यान जरूर रखिए। अगर आपके बच्चे को, ये ध्यान रखिए कि ऐसा तो नहीं है किसी चीज़ से बच्चे को एलर्जी है। जैसे कि जब मौसम चेंज होता है तो कुछ लोगों को ये चीज़ आनुवंशिकता के रूप में मिली होती है, यानी कि ये अपने माँ बाप से उन्हें मिल जाती है एलर्जी जैसी बीमारी। तो इस चीज़ को आपको पहचानना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि अक्सर क्या होता है कि मौसम चेंज होता है तो एकदम से बच्चे को छींक आने लगती है, या किसी ऐसी चीज़ से, जैसे कुछ घास होती है, कुछ पेड़ ऐसे होते हैं जिनकी आवाज़ से बच्चे में एलर्जी की शिकायत हो जाती है। तो उस चीज़ का ध्यान रखिए और ज़्यादा से ज़्यादा उस चीज़ से बच्चों को दूर रखिए, और कोशिश करिए आप उनकी एलर्जी अगर हो रही है तो उसे पहचानने की कोशिश करिए और उन चीज़ों से दूरी बना के बच्चों के साथ रखिए। तो पहले ये चीज़ देखिए कि आपको किसी चीज़ से एलर्जी तो नहीं है। अगर आपको है तो वो चीज़ आपके बच्चे में तो नहीं आ गई है। तो मौसम चेंज होता है, अगर आपको एलर्जी है तो आपको प्रॉब्लम हो रही है, तो अगर उसकी वजह से आपके बच्चे को भी दिक्कत हो रही है तो हो सकता है उसे भी एलर्जी की प्रॉब्लम हो। तो इसके लिए आप डॉक्टर को कंसल्ट कराइए और उसके हिसाब से बच्चे को मेडिसिन दे सकती हैं। तो इसको आपको पहचानना पड़ेगा कि बच्चे को मौसम के चेंजेस जब होते हैं तो उसकी वजह से कोई एलर्जी तो नहीं है, या किसी हवा की वजह से, या कोई ऐसे पेड़ होते हैं जिसकी हवा चलती है तो बच्चे को एलर्जी हो जाती है। इन सब चीज़ों का आपको ध्यान रखना पड़ेगा। इस पॉइंट ये है कि बच्चों के वैक्सीनेशन का ध्यान जरूर रखिए। टाइमली जब भी उन्हें वैक्सीनेशन लगना है उन्हें टाइम पर लगवाते रहिए, क्योंकि वैक्सीनेशन की वजह से बच्चों के अंदर जो इम्यूनिटी पावर है, जो लड़ने की क्षमता है, वो बढ़ती है। तो कभी भी बच्चे के वैक्सीन को अवॉइड नहीं कीजिए। उन्हें अगर आप टाइम पर देते रहेंगे तो उनकी जो प्रतिरोधक क्षमता बनी रहती है और वो जो लड़ने की पावर बनी रहती है, तो उन्हें जल्दी बीमारियां जो होती है वो नहीं होती हैं। तो फर्स्ट प्रायोरिटी पर बच्चे के जो वैक्सीनेशन का चार्ट है उसे चेक करते रहिए और अपने बच्चे को वैक्सीन लगवाते रहिए। तो इस पॉइंट का भी बहुत ध्यान रखिएगा, अदरवाइज बच्चा बीमार पड़ सकता है और खतरे में भी बच्चे की लाइफ आ सकती है। तो वैक्सीनेशन कराते रहिए। थैंक यू। नेक्स्ट और लास्ट मैं बताऊंगी कि जो बहुत सारी चीज़ें होती हैं उनमें, जैसे किसी जगह से दूर रखिए जहाँ पे, जैसे मान लीजिए आप कहीं घूमने गए हैं, वहाँ बहुत बंद सा है, तो ऐसे जगह पे क्या होता है, अगर किसी एक ने छींका तो वहाँ पे क्या एकदम से जो हवा का जो आना जाना है वो रुक जाता है। तो वहीं पर जितने लोग होते हैं उसी में कीटाणु फैल जाते हैं, और बच्चे, छोटे बच्चे होते हैं जो उनकी इम्यूनिटी पावर बहुत ज़्यादा तो मजबूत होती नहीं है, तो वो उस चीज़ को बहुत जल्दी उनके अंदर वो कीटाणु आ जाते हैं और उन्हें सर्दी खांसी फीवर हो जाता है। तो उन जगह पे जाना अवॉइड करिए जहाँ पर बहुत बंद सा हो, जैसे सिनेमा घर है, मॉल्स हैं। तो ज़्यादातर कोशिश करिए जब मौसम चेंज हो तो ऐसी जगहों पे ना जाइए जहाँ पर बहुत बंद हो।
और अगर किसी को कोई प्रॉब्लम हुई है या किसी को कोई सर्दी खांसी या फीवर है तो उससे अपने बच्चे को दूरी बना के रखिए जब तक वो सही ना हो जाए। खासकर क्योंकि अगर आपको है तो आप भी कोशिश करिए मास्क लगा के रखिए। जब भी बच्चे को टच करिए अच्छे से हैंड सैनिटाइज करके बच्चे को टच करिए और ये श्योर कीजिए कि आपने साफ सुथरा अपने हाथ को अच्छे से साफ कर लिया है कि नहीं। जब बाहर से आप जाइए तो अपने हाथ को अच्छे से क्लीन करके ही अपने बच्चे को टच करिए। और कपड़े जो आप पहने हैं बाहर से आने के बाद उसे चेंज करके अपने बच्चे को टच करिए, क्योंकि अभी कोरोना काल था तो बहुत प्रायोरिटी पर हम लोगों को अपनी सफाई का ध्यान देना पड़ रहा था। तो अभी भी उस चीज़ को अवॉइड ना करिए, प्रायोरिटी पर ही करिए, क्योंकि अभी कोरोना भी नहीं गया है। तो हमें साफ सफाई का बहुत ध्यान रखना पड़ेगा। और खासकर अपने बच्चे को जब टच करिए तो ये इंश्योर कर लीजिए कि आपने अपने हाथ अच्छे से क्लीन किए हैं या नहीं किए हैं। तो इस तरीके से आप इन सारी बातों का अगर ध्यान रखते हैं तो आप अपने बच्चे को मौसम के जो चेंज होते हैं उसकी वजह से होने वाली जो बीमारियों से बचा सकते हैं और उन्हें अच्छी और हेल्दी लाइफ दे सकते हैं। तो गाइज ये था मेरा एक्सपीरियंस। इसके अलावा आपको और कोई आइडियाज़ हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और बेल आइकन पर क्लिक जरूर कीजिएगा ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। थैंक यू।